एक सिंपल सा कॉफ सिरप भी जानलेवा हो सकता है, एज सीन इन दिस रीसेंट वेरी सीरियस केस, जहां मध्य प्रदेश और राजस्थान के कुछ इलाकों में कोल्ड ड्रिफ्ट नाम के कॉफ सिरप के कारण 16 बच्चों की मौत हो गई एक्यूट किडनी फेलियर के कारण, और उनमें से कई अब भी एडमिट है डायलिसिस के लिए, और ये नंबर बढ़ता जा रहा है। अगले 30 सेकंड में जानते हैं व्हाट एक्चुअली वेंट रॉन्ग एंड व्हाट वी शुड डू अबाउट इट। इमेजिन आप अपने बच्चे को अनजाने में दवाई के नाम पर लिटरली जहर दे रहे हो, जिससे मामूली खांसी जुकाम भी जानलेवा हो जाए। यही हुआ श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के कोल्ड ड्रिफ्ट कॉफ सिरप के साथ। पर एक सिंपल से कॉफ सिरप में ऐसा क्या हो सकता है जो कुछ ही हफ्तों में लिटरल किडनी फेलियर और डेथ तक कर सकता है। इस इंसिडेंट के बाद इन्वेस्टिगेशन में पाया गया 48% डीईजी यानी डाई इथाइल ग्लाइकॉल, जो कि एक इंडस्ट्रियल एंटी फ्रीजिंग एजेंट है, जो कि पेंट्स और ब्रेक फ्लूइड जैसी चीजों में यूज होता है, और ये नॉर्मल लिमिट से बहुत बहुत ज्यादा था। ये स्मेल और टेस्ट में ग्लिसरीन जैसा मीठा शुगर सिरप जैसा लगता है, पर ह्यूमन स्पेशली बच्चों के लिए हाईली टॉक्सिक है। मुद्दे की बात तो यह है कि डब्ल्यूएचओ और सीडीसी ने ये सेम केसेस कई बार पहले भी रिपोर्ट किए हैं। उसके बावजूद हमारा हेल्थ केयर सिस्टम ये कैसे अप्रूव कर सकता है कि बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज बिना किसी चेकिंग के ये सब मार्केट में खुलेआम बेच पा रही हैं। फिलहाल इस केस में मध्य प्रदेश के डॉक्टर प्रवीण सोनी को अरेस्ट कर लिया गया और इस कॉफ सिरप को सब जगह बैन करके स्टॉक फ्रीज कर दिया गया। और कमेंट्स में बताओ असली जिम्मेदार है कौन, ये प्रिस्क्राइब करने वाले डॉक्टर्स या ऐसा फ्रॉड करने वाली कंपनी? ऐसे में आप और मैं क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो ये कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप भूल कर भी मत लेना, और कोई भी कफ कोल्ड की मेडिसिन लेते हो यू हैव टू बी हाईली कॉशियस, स्पेशली फॉर चिल्ड्रन अंडर 5 इयर्स ऑफ एज। और ऐसे कोई भी दवाई बिना प्रिस्क्रिप्शन के सिर्फ केमिस्ट से ओवर द काउंटर मत लिया करो। इनफैक्ट कोई भी मेडिकेशन लेने से पहले उसके लेबल समेत उसकी पूरी जानकारी होनी चाहिए। इसके लिए जरूरी है सिर्फ डॉक्टर्स नहीं, हर आम आदमी को मेडिसिन के 7 R's के बारे में पता हो। जानने के लिए वॉच दिस वीडियो।